क्या आपको पता है कि छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह क्यों कहते हैं हम? एक छींक की रफ्तार 100 माइल्स पर आवर होती है, और अगर आप थोड़ा ऊंचा छींकेंगे ना, जितनी जरूरत होती है उससे ज्यादा, तो आपकी रिब्स, पसलियों की कोई एक हड्डी टूट सकती है। क्या होगा अगर आप अपने नाक और मुंह बंद करके छींकेंगे? अगर आपने अपने नाक और मुंह दोनों बंद किए और छींके, तो आपके फेफड़ों के दरमियान हवा स्टक हो जाएगी और साथ में आपके दिमागी एनोरिज्म में जो बलूनिंग ब्लड वेसल्स का सिस्टम होता है वो रुक जाएगा एक जगह, और उसके बाद आपकी डेथ हो जाएगी। जब आप छींकते हो, आपका जो पूरा सिस्टम है ना जिस्म का, ये काम छोड़ देता है। यहां तक कि आपका दिल भी काम छोड़ देता है जिस वक्त आप छींक रहे होते हैं। बेसिकली छींकने के बाद आप दोबारा एक नई जिंदगी में आ जाते हैं। ये आज साइंस प्रूफ कर रहे हैं। और 1400 साल पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि जब आप छींको तो अल्लाह की तारीफ किया करो, अल्हम्दुलिल्लाह कहा करो।